बच्चों, कैसे हो? तो बच्चों, आज मैं आपको इतने सारे टॉयज के बारे में बताऊंगी। ये सभी टॉयज सारे अलग अलग हैं और इन सभी के बारे में हम जानेंगे। ठीक है बच्चों, तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। 3, 2, 1। तो बच्चों, ये जो आप देख रहे हो ना, ये एरोप्लेन है, एरोप्लेन, और इसकी स्पेलिंग है AEROPLANE, एरोप्लेन। और ये पता है आसमान में उड़ता है और इसमें बैठकर हम एक जगह से दूसरी जगह बहुत ही कम समय में आ जा सकते हैं। पापा आप इतने सारे खिलौने लाए। खूब ही मजा आता है एरोप्लेन में बैठने में। आप लोग कभी बैठे हो क्या? बताओ जरा। तो बच्चों, अब देखो, ये मेरे पास दूसरा टॉय है, ये कार। और ये कार पता है कौन से कलर की है? येलो कलर की है। और कार की स्पेलिंग है CAR, कार। और ये पता है रोड पर चलती है और इस पर बैठकर यात्रा करने में भी खूब ही मज़ा आता है। इस पर बैठकर हम लॉन्ग ड्राइव पे जा सकते हैं और ठंडी ठंडी हवा का आनंद लेकर हम मौसम के मज़े ले सकते हैं। और ये मेरा तीसरा टॉय है रेसिंग कार। ये भी एक तरह की कार होती है, इसमें बैठकर हम रेस लगा सकते हैं। ठीक है बच्चों, पर ये हम बच्चों के लिए नहीं होती है। जो रेसर होते हैं ना, जो कंपटीशन करते हैं कौन सबसे तेज चला सकता है कार, उन लोगों के लिए होती है। और बच्चों, ये मेरा चौथा टॉय है और ये है ट्रक। ये है क्या है? ट्रक। और इसकी स्पेलिंग है TRUCK, ट्रक। इसमें हम बहुत ही सारा सामान भरकर एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा सकते हैं। ट्रक ज़्यादातर सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में काम आता है। जैसे कि गेहूं हम गांव से लेकर आते हैं और शहर में ट्रक के द्वारा ही भेजा जाता है। ठीक है बच्चों, और ये हमारा पांचवा टॉय है हेलीकॉप्टर। और इसकी स्पेलिंग है HELICOPTER, हेलीकॉप्टर। बड़ी बड़ी जो सेलिब्रिटी होते हैं ना, वो इसमें बैठकर एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। हेलीकॉप्टर में बहुत ही कम लोग बैठते हैं। ठीक है बच्चों, और ये दोनों जो है ना, हेलीकॉप्टर और एरोप्लेन, ये दोनों आसमान में उड़ते हैं। ठीक है बच्चों, और ये रहा मेरा आखिरी टॉय, वो है कार। छोटी छोटी सी कार है ये। और ये पता है मेरे पास ये ब्लैक कलर की और ये वाइट कलर की दो कार हैं। कार की स्पेलिंग तो हमने आपको याद करा दी, तो चलो हम आपको ब्लैक और वाइट की स्पेलिंग याद कराते हैं। ठीक है बच्चों, तो इसकी स्पेलिंग है BLACK और वाइट की स्पेलिंग है WHITE, वाइट। और आप लोग मुझे बताओ, आप लोगों को इन सभी टॉयज में से कौन से सबसे अच्छे टॉयज लगे? तो बच्चों, हमें उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, ध्यान रखो अपना।